As we say, welcome back to my channel, Gamer XIV. So we are playing surfur right now. और अभी मेरे को जल्दी से जल्दी मेरे को एक मिशन कंप्लीट करना है तो करना है, या मैं नहीं करूँ, मेरे को करना ही है। जब तक मैं माइनक्राफ्ट नहीं खोलने वाला, जब तक मैं अपना घर नहीं कंप्लीट करने वाला। बूम बूम गाइस, ये मेरी फर्स्ट वीडियो है। अरे यार, मेरे साथ मेरा भाई भी बैठा है, वो अपनी वीडियो अपलोड कर रहा है। कल वो जो हमारी कल की वीडियो थी, भाई वीडियो अपलोड कर रहा है और कुछ नहीं। वो स्टार ए चाहिए और आर चाहिए, बस मैं स्टार का वर्ड बन जाएगा। ओए हाँ, मेरे को बहुत पैसे आ जाएंगे तो मैं प्लेयर भी खरीद सकता हूँ। नो बेचा हटिया। यस, अब मेरे को बस आर चाहिए, मैं वर्ल्ड कंप्लीट कर सकता हूँ। बूम बूम। ये छोटी सी वीडियो होगी गाइस आज के लिए, ये छोटी सी वीडियो है क्योंकि ये मेरी फर्स्ट वीडियो है यार, मेरी फर्स्ट वीडियो है। अरे यार ये यस, ओ यस, स्टार इज कंप्लीट। वर्ल्ड हंट कंप्लीट। ओ ये वर्ल्ड हंट इज कंप्लीट बॉय। इंग्लिश बोले दिल की गाय में आपको कॉइन लेकर मिलता। गाय हमको अभी क्या क्या चेक करना है। अभी मेरे को फ्री, अब हमारे पास है जैक। ओ ये बॉम्बोर्ड लॉगिन। इतना खतरनाक प्लेयर जा गए हैं इसमें तो। गाइस अभी हम लोग गेम स्टार्ट करने वाले हैं। हाँ चलो, जब अभी मेरे को पहले बहुत से कॉइन चाहिए। सोना है, चांदी है, बंगला है, गाड़ी मेरे पास माँ जल्दी से जल्दी कंप्लीट करना पड़ेगा। हाँ जल्दी जल्दी। बूम बॉय इंग्लिश बोले दिल की पटोले हैं, जम के देसी बॉय। और माइनक्राफ्ट की वीडियो मैं कल बनाने वाला हूँ। कल माइनक्राफ्ट की वीडियो होगा और दूसरे दिन में वीडियो नहीं बनाऊंगा माइनक्राफ्ट की। मैं बनाऊंगा ही नहीं। गिव मी दिस। ओए, तो जल्दी से जल्दी मिशन कंप्लीट करना है तो करना है। जो भी हो जाए, मैं मरूं, मैं वीडियो को जब तक एंड नहीं करने वाला। मेरे को मिशन कंप्लीट करना ही है, मरूं या जो भी करूँ। मिशन इस आवाज एक सेकंड ना, मैं आपको आवाज करके मिलता हूँ। हाँ अभी बस अभी मेरे को एक चीज चाहिए। मेरे को चाहिए है अब हमको प्ले विथ फ्रेंड्स। मेरे को जल्दी से जल्दी आगे पहुंचना फ्रेंड्स में। अरे ओ ये क्या मिला है हमको? वाओ
केस केस मिला कीज। हाँ गाइस हमको स्टार बोर्ड मिल चुका है। अभी मैं अभी एक से खेलो। हाय I'm using one skateboard. Oh yeah! Ninja Master! Boom! हमारे पास 8 है। हमारे पास 8 स्केटबोर्ड हैं। अब हमको पास जल्दी से जल्दी स्केटबोर्ड को ओह नो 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 ओह नो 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 नहीं बेटा 7 स्केटबोर्ड है, बहुत है इसका 7। अभी मैं इसके बाद मैं वीडियो को एंड कर दूंगा। इसके बाद गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के, जब तक